एक गर्म दोपहर। किसान गर्मी से बेहाल होकर पानी में नहाता है, लेकिन उसे राहत नहीं मिलती। गुस्से में वह तोते के पास जाता है और उसे उठाकर पटक देता है। डर के मारे तोता एक बर्फ का पेड़ लगाता है और खूब पानी डालता है। कुछ ही दिनों में पेड़ बड़ा हो जाता है और उस पर बहुत सारी बर्फ उगती है। तोता सारी बर्फ इकट्ठा कर किसान के पूल में डाल देता है। अब किसान ठंडे पानी में मजे से नहाता है, लेकिन बेचारा तोता रोने लगता है क्योंकि किसी ने उसे लाइक नहीं किया।